कुछ वक्त था, इसलिए वो कुछ देर के लिए जोधपुर घूमने लगा। जोधपुर की सर्दी 10-12 डिग्री तो होगा। वाह, नदी के पानी से उठती भाप सर्दियों की बात ही कुछ और है। हाँ। वो जोधपुर से निकलकर शाम तक पाली पहुंच गया। पाली में डिनर अच्छा था। राजस्थानी शिकारियों की खास पसंद मिर्ची के साथ भुना हुआ बकरे का गोश्त। यहां से उसे राजसमंद जाना था, अरावली की खूबसूरत पहाड़ियों के बीच। यहाँ से एक बार राजसमंद पहुंच गया तो फिर डैनी डिकोस्टा के महल के बारे में पता चल ही जाएगा। हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा अंधविश्वास इसी इलाके में थे। खून पीने वाले प्रेत, रात को भेड़िए बन जाने वाले इंसान और जाने क्या क्या। उसे लगा कि सफर मजेदार होने वाला है। पहाड़ियों के बीच में से होकर जाने वाले घुमावदार रास्तों ने उसका दिल मोह लिया। जगह जगह दिखने वाले सुंदर किलों के नजारे, खूबसूरत वादियां, झीलों और झरनों से टकरा कर आने वाली ठंडी हवाओं ने उसे किसी और ही लोक में पहुंचा दिया। राजसमंद स्टेशन पहुंचते ही हर ओर रंग बिरंगी पगड़ियों में सजे आदमी और सतरंगी लहंगा चोली पहने सुंदर औरतें दिखी। उसके सामने राजस्थानी राजा महाराजाओं और उनकी सुंदर रानी की तस्वीर खींच गई। स्टेशन से निकलकर वो अपने दूसरे पड़ाव पर पहुंचा, जहां उसे रात बितानी थी। वाह, लगता है किसी परियों के देश में आ गया हूं। हाँ, इतनी सुंदर जगह के बारे में जाने किन बेवकूफ लोगों ने ये अंधविश्वास फैलाए होंगे। रानी की सराय, हाँ ये है। डैनी ने अपनी चिट्ठी में इसी होटल में ठहरने के लिए कहा था। वो एक पुरानी सी इमारत थी, जैसे पुराने वक्त में राजाओं महाराजाओं के कोतवाल या मंत्रियों की कोठियां हुआ करती थी।